अगर बादशाह ठीक है तो रियाया खुद बखुद ठीक चलेगी और अगर बादशाह बिगड़ जाए तो रियाया बिगड़ जाती ने लिखा है कि एक दफा एक बादशाह कहीं बाहर सफर पे निकला जब बाहर सफर पे निकला तो उमूमन तो बादशाह अपने ला लश्कर के साथ ही होते हैं। तो कि वो अपने साथियों से बिछड़ गया जब अपने साथियों से बिछड़ा तो अब बड़ा परेशान माथे पे कुछ ऐसा भी नहीं लिखा हुआ कि लोग पहचान कि ये बादशाह है किसी को क्या खबर कौन है बड़ा परेशान खाने पीने के लिए प्यास ढूंढते ढूंढते उसने एक बाग देखा जब एक बाग देखा तो सोचा कि चलो यहां जाते जब बाग में गया तो एक कोई बच्ची थी उससे कहा कि बेटा मुझे प्यास लगी है आप कुछ मुझे पिलाएं वो गई उसने एक गिलास अनार का जूस इसे पिलाया इसने पिया सैर हो गया और बहुत अच्छा जायका बहुत अच्छा तो इसने पूछा उससे कि ये जो जूस आपने निकाला है कितने अनारों का निकाला उसने कहा एक का एक अनार का जूस निकाल दिया और उससे ये गिलास भर गया इसके दिल में फतूर आ गया बादशाह के दिल में इसके दिल में फतूर आया कि ये इस बाग पर या तो टैक्स लगाना चाहिए या इससे कब्ज छीन लेना चाहिए ले लेना चाहिए कहा कि एक गिलास और ला अब जब एक गिलास और लाई तो देर लग गई थोड़ी कहा कि देर क्यों लगी कहा कि देर इस बच्ची ने कहा कि देर इसलिए लगी कि पहले मैंने गई थी और एक अनार तोड़ा जूस निकाला गिलास भर गया अब गिलास भरने के लिए मुझे कई अनार तोड़ने पड़े फिर जाकर के गिलास भरा है जूस का उसने कहा बादशाह हैरान हुआ कि ये क्यों ऐसा क्यों हो गया उसने कहा कि बच्ची ने कहा कि लगता है हमारे बादशाह की नीयत में फतूर आ गया जब हमारे बादशाह की नीयत में इखलास था तो उस वक्त हमारे रिजक में बरकत थी एक अनार से गिलास भर जाता था अब लगता है हमारे बादशाह की नीयत में फतूर आ गया जिसकी वजह से हमारे रिज्ज से बरकत उठ गई उसने वहीं तोबा की और अल्लाह ताला से माफी मांगी कि अल्लाह पाक ने मुझे मेरी निगाह के सामने दिखा दिया कि नीयत के बदलने से दिल के बदलने से कितने हालात के ऊपर फर्क आ जाता है